ये भैया आईफोन 13 प्रो रिपेयर कराने हमारे पास आते हैं। इसमें आवाज़ बहुत कम आ रही है। भैया काफ़ी जल्दी में हैं और फॉल्ट भी इतना बड़ा नहीं है, इसलिए सारा काम छोड़कर हम उनका फ़ोन रिपेयर करते हैं और दूसरी तरफ उनके साथ थोड़ी कोल्ड ड्रिंक भी इंजॉय करते हैं। जिसके बाद भैया अपने फ़ोन को चेक करते हैं। स्पीकर चेक कर लिया भैया? हाँ चेक। कैसा था? एक नंबर की आवाज़ आ रही, पहले दब रही थी नहीं, लेकिन अब हम भैया से जल्दबाजी में फ़ोन रिपेयर कराने की वजह पूछते हैं। वीडियो बनाता हूँ। अच्छा, यूट्यूबर हो आप भी? दिखाओ अपना चैनल। अलाहाबादी ब्लॉग भैया का यूट्यूब चैनल है। अब भैया हमसे फ़ोन रिपेयर करने का चार्ज मालूम करते हैं। कितने पैसे हो गए वैसे आपके? नहीं सर, आपसे पैसे नहीं लेंगे। पैसे ना लेने की वजह से भैया भी हमारे सब्सक्राइबर को एक ऑफर करते हैं। तो मैं भी आपके जो सब्सक्राइबर है उनको एक ऑफर देना चाहता हूँ कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया या 5 लोगों को शेयर किया और उन लोगों से बोला कि आपका नाम कमेंट सेक्शन में डालिए, जिसका नाम सबसे ज्यादा कमेंट सेक्शन में होगा उसको दिल्ली के बेस्ट होटल में लंच या डिनर का मौका है। फेक नहीं होना चाहिए, फेक नहीं होगा क्योंकि हमारे चैनल पे सब कुछ जेन्युइन होता है। जेन्युइन होगा। ऑफर दे दिया सो दे दिया।